अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो सब्जी मंडी बडाल सियालकोट से है, जहां अवाम और मंडी के व्यापारियों की सहूलत के लिए एक अहम कदम उठाया गया है। ऑक्शन यार्ड पर छत का इंतजाम कर दिया गया है, जो सब्जी मंडी वाले हिस्से में नस्ब की जा चुकी है। इस सहूलत के बाद खरीदार और व्यापारी बारिश और सख्त धूप के दौरान भी ज्यादा आसानी और इत्मीनान के साथ खरीदो फरोख्त कर सकेंगे। फ्रूट मंडी के ऑक्शन यार्ड को भी जल्द इसी सहूलत से आरास्ता किया जाएगा। आज की वीडियो का मकसद दोस्तों को इस मुस्बत पेशरफ्त से आगाह करना है, ताकि वो मंडी में आने वाली नई सहूलियात के बारे में बाखबर रह सकें। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी करना ना भूलिएगा।